मैंने सबसे पहले उसे सलाम किया। कैसे? आगे से जवाब क्या है? क्या कहा मैंने? अब आगे से इसी आवाज में जवाब कैसे आएगा? इस आवाज में तो जवाब नहीं आएगा, लेकिन मैं आपको करके सुना देता हूँ। 6 माह के पीरियड में मैंने जो है बतख की आवाज सीखी। बतख अगर खुश हो किसी बात पे तो वो फिर कैसी आवाज निकालेगी? आपका नाम शेर मोहम्मद है, रोब और दबदबे वाला नाम है, आवाज आप बतख की निकालते हैं। अजीब नहीं लगता कभी कभी? मुल्की हालात से परेशान बतख कैसे आवाज निकालेगी? उसने मोहब्बत से उसको पाला था, उसी तरह मैंने भी बतख रखी और मोहब्बत को मैंने बड़ी मोहब्बत से पाला। मोहब्बत को बड़ी मोहब्बत से पा। न्यूज़ वन में खुशामदीद, मैं हूं इमरान अली खान। शेर से बतख बनने वाला नौजवान जिसका नाम है शेर मोहम्मद, ये अपनी गर्लफ्रेंड की मोहब्बत में, उसकी मोहब्बत में इस कदर परेशान थे कि गर्लफ्रेंड ने एक बतख रखी हुई थी। बतख मर जाती है, उसकी आवाज उसको सुनाई नहीं देती। वो कहती है कि मैं अब आपसे भी बात नहीं करूंगी जब तक आप बतख की आवाज नहीं निकालेंगे। ये माशाल्लाह नौजवान 6 माह प्रैक्टिस करते रहे और प्रैक्टिस करते करते अब ये बतख की आवाज निकालते हैं और अपनी मोहब्बत को हासिल करने के लिए ये कैसी कैसी आवाज निकालते हैं, आइए आपको सुनाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आपकी आवाज क्यों बदल गई? इंसानों वाली आवाज क्यों नहीं है आपकी? बस जी, ये टैलेंट है एक छोटा सा। उसकी वजह ये है कि जो मेरी गर्लफ्रेंड थी है अभी भी। अच्छा, अभी भी है जी? है जो मेरी गर्लफ्रेंड है, ये खुशखबरी है। ये खुशखबरी है। जो मेरी गर्लफ्रेंड है उसको जो है, उसके पास एक डक का पेयर था और उसे जो है उससे बहुत दिली लगाव था उसका ना। जो उसका लास्ट वाला जो उसका बतख था, जो मेल बतखा था या जो भी, उससे उसके साथ ना उसकी काफी अटैचमेंट थी, काफी मोहब्बत थी उसकी। तो वो बीमार हो गई और उसके बाद जो है उसकी डेथ कॉज हो गई। उसकी डेथ के बाद जो है मुझे कॉल आती है, आइंदा मेरे बतखे आप हो। उसकी डेथ के बाद मुझे जो है कॉल आती है कि ये वाकया हो गया। तो अगर वाकया हो गया है, हाँ मतलब डेथ हो गई है बतख की, तो अगर नेक्स्ट आप मेरे साथ रिलेशनशिप कंटिन्यू रखना चाहते हो तो आपको जो है बतख की आवाज में मेरे साथ बात करनी पड़ेगी। इतनी भारी टास्क दे दिया गया। तो टास्क तो भारी था, लेकिन उसके बाद जो है मैंने काफी कॉल्स वगैरह की मगर उसने कांटेक्ट नहीं किया। तो फिर मजबूरन मुझे जो है एक डक लानी पड़ी। उसके साथ जिस तरह उसने मोहब्बत से उसको पाला था उसी तरह मैंने भी बतख रखी और मोहब्बत को मैंने बड़ी मोहब्बत से पाला। मोहब्बत को बड़ी मोहब्बत से पाला। मोहब्बत को बड़ी मोहब्बत से पाला और मोहब्बत बरकरार रही। और मोहब्बत मेरी बरकरार रही। और 6 माह के पीरियड में मैंने जो है बतख की आवाज सीखी और आफ्टर 6 मंथ जब मैंने अपनी जीएफ को कॉल की तो डक की आवाज में मैंने उससे जो है। कैसे, क्या बात की फिर डक की आवाज में? मैंने सबसे पहले उसे सलाम किया। कैसे? आगे से जवाब क्या आया? 1 मिनट की जो है बिल्कुल खामोशी थी कि वो हैरान थी कि मसलन कौन है जो बतख की आवाज में। मैं समझ गया कि उसे पता लग गया। तो उसके बाद काफी वो खुश हुई कि मेरी मोहब्बत ने जो है मेरी मोहब्बत की खातिर बतख की आवाज सीखी। तो 6 माह के बाद जो है मेरा उससे दोबारा रिलेशनशिप कंटिन्यू हुआ और जो कहानी है वो मैंने आपको बता दी है। बस यही कहानी थी जी, इतनी सी। अब अगर आगे सर्दियां आती हैं, बतख तो पानी में भी चली जाती है। अब हमारी भाभी ने डिमांड कर दी कि भाई पानी में तैर के दिखाओ बतख जैसे अंदाज में, तो फिर क्या करोगे? ये तो फिर तब की बात है, करके दिखा देंगे। करना पड़ेगा। सर्दियों में कोहरा भी पड़ता है। कोई मसला नहीं, कर पानी बहुत ठंडा होता है, बर्फ जमी होती है। कर लेंगे। ये डिमांड आ गई तो क्या करेंगे? करना पड़ेगा, फिर कर लेंगे, कोई मसला नहीं। तो फिर बतख की आवाज में और कौन कौन सी बातें की फिर उनसे? नॉर्मली बतख की आवाज में ही बात होती थी। जब भी उससे कॉल पे बात होती थी, घंटा बतख की आवाज में बात, घंटा लगा लें कि बतख की आवाज में बात होती थी। बतख की आवाज में इजहार मोहब्बत कैसे किया जाता है? लाइक आई लव यू कहना चाह रहे हैं आप, वो आपको कह के बता। मैं नहीं आपको कहना चाह रहा। आप मुझे नहीं कहना चाह रहे, मैं आपको कह के बता देता हूँ। चले आप उधर मुंह करके कहें। क्या कहा मैंने? अब आगे से इसी आवाज में जवाब कैसे आएगा? इस आवाज में तो जवाब नहीं आएगा, लेकिन मैं आपको करके सुना देता हूँ। आई लव यू टू। बतख नाराज होकर कैसी आवाज निकालती है? बतख अगर खुश हो किसी बात पे तो वो फिर कैसी आवाज निकालेगी? बतख बहुत ज्यादा इमोशनल है।
ये थोड़ा क्रिटिकल हो गया, ये मुश्किल हो गया थोड़ा। चले, बतख इस वक्त जरा जज्बाती हुई हुई है। मुल्की हालात से परेशान बतख कैसे आवाज निकालेगी? बतख को महंगाई से फर्क पड़ता है? इसका आप बतख से ही पूछ सकते हैं। नहीं, आप बताएं। वैसे बतख को महंगाई से फर्क पड़ता है? आपकी तो बात होती होगी ना, कन्वर्सेशन भी। नहीं, महंगाई के हवाले से उससे कोई बात नहीं है। बतख हुकूमत के हवाले से क्या कहती है? हुकूमत कब बदलने वाली है? बतख क्या कहती है ये तो अब नेक्स्ट आप इंटरव्यू बतख की आवाज में बताएं। बतख की आवाज। बतख अगर ये कहे कि इलेक्शन 2024 में होने हैं, तो बतख कैसे कहेगी? 2024 में हो गया। वजीर आजम कौन है बतख के ख्याल में? ये मुझे बता। बतख क्या कहती है? अवामी राय क्या है इस पर? वो आ गया, वोट सिर्फ शेर का है, वोट सिर्फ शेर का है। शेर का है। ठीक है, वो ये वाले शेर का या वो जंगली शेर का? वो जो अपने देश को देगी, अच्छा, आप अपने शेर को देंगे। वो अपने देश को देगी, बतख का जाती शेर है। मतलब आजादी। नॉर्मली अगर मैं अपने घर वालों की बात करूं तो मेरे घर वाले इस मेरी एक्टिविटी से बहुत ज्यादा तो तंग है। उसकी रीजन ये है कि अब एक चीज को आप बार बार करके जो है ना, उसको एक्चुअल लाइफ में भी जब परफॉर्म करें तो फिर घर वाले परेशान हो जाते हैं। वो इस डेली तरह रूटीन कैसे गुजरती है? बतख के साथ कोई एक्टिविटीज भी करते हैं आप? नहीं, बतख के साथ एक्टिविटीज तो कोई नहीं करते, उसको खिलाने पिलाने बतख से इतनी मोहब्बत होगी हो कि जहाँ जा रहे हैं, किसी इवेंट पर भी जा रहे हैं, तो बतख साथ है। अक्सर हो जाता था ऐसे कि कहीं जाते था तो वो मेरे साथ जाती थी। मोस्टली गली मोहल्ले में जब वो मैंने कहीं बाहर जाना होता था तो वो मेरे पीछे पीछे जो है दुम हिलाती मेरे साथ। दुम हिलाती थी। हाँ जी, दुम हिलाती मेरे साथ जाती थी। अच्छा, आप मेल बतख का रोल अदा कर रहे हैं या फिर फीमेल का? मेल बतख का। शुक्र है मेल बतख का किरदार अदा कर रहे हैं, नहीं तो इनको अंडे भी देने पड़ते। इस वक्त कितनी बतखें हैं आपके पास? एक ही। एक ही है जी। मोहब्बत में रखी हुई है? मोहब्बत में रखी। मोहब्बत से कहाँ रखी हुई है? वो मैंने अपनी उधर जगह है, वहाँ जानवर और भी रखे हुए हैं, उन्हीं के साथ रखी। ठीक है, तो उसको अपने बेडरूम में नहीं सुलाते आप? पहले तो बेडरूम में भी सुलाता था, रात लेकिन को अगर कॉल आ जाए कि भाई वीडियो कॉल पे मुझे दिखाओ पास है कि नहीं, बस फिर उसकी कॉल उठाने से पहले मुझे बतख के पास पहुंचना पड़ता है। कितने मिनट का रास्ता है? यहाँ से तकरीबन 15-20 मिनट का है। फिर जाते हैं आप? जी जाते हैं, सर्दी हो गर्मी हो जाना पड़ता है। जाना पड़ता है। आपका नाम शेर मोहम्मद है, रोब और दबदबे वाला नाम है, आवाज आप बतख की निकालते हैं, अजीब नहीं लगता कभी कभी? अजीब लगता है। मैं आपको ये बता रहा हूँ, दोस्तों वगैरह से और जो रिश्तेदार हैं या घर में भी नॉर्मल लाइफ में मैं ऐसे बोलता हूँ, किसी को बतख की आवाज़ में आवाज़ देता हूँ। मेरे घर वाले सबसे बड़ी बात के जो मेरे से बहुत तंग है, वो कहते हैं कि मेरी वालदा है, वो मुझे कहती हैं कि नाम हमने तेरा सिर्फ जानवरों वाला रखा था, लेकिन तू जो है आवाज़ और तेरी हरकतें भी जानवरों वाली है। नाम जानवरों वाला रखा था कि इंसान बन जाएगा, लेकिन ये शेर तो फिर दबदबे वाला होता है, ये बतख बन गया। बस आपके सामने ही। इसके अलावा क्या करते हैं? इसके अलावा मैं यूट्यूब पर मेरा कब तक न्यूज़ के नाम से चैनल है। कब तक आखिर कब तक, ये किरदार कब तक निभाएंगे? जब तक है सांस बाकी। वादे हो चुके हैं, वादे हो चुके हैं, निभाना है अब। निभाना है इंशाल्लाह। चलें जी, जबरदस्त हो गया। और ये चैनल भी अपना चला रहे हैं यूट्यूब पर, आप इनको फॉलो भी कर सकते हैं, विजिट भी कर सकते हैं। फिलहाल हमें इजाजत दें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बतख की आवाज में अगर कहना हो कि भाई अल्लाह हाफिज, तो कैसे कहेंगे? चैनल को सब्सक्राइब अगर बतख के अंदाज में करवाना हो तो वो कैसे कहेंगे? अपने चैनल को या आपके चैनल को? दोनों को। आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। शेयर भी करो। बतख जब अंडा देती है तो बतख कैसे बोलती है? तो ये बतख जो है, ये वोट किसको देगी? बतख
अपने बतखे को वोट देगी। चलो जी, शेर मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद थे। शदर से इनका ताल्लुक है, बड़े टैलेंटेड इंसान है। इनके गले से कौन कौन सी आवाज निकलती है आपने सुन ली। फिलहाल हमें इजाजत दें, अल्लाह हाफिज।